दोस्तों, आज हम एक घरेलू नुस्खे लेकर के आए हैं जिससे आप सब को बहुत बड़ी फायदा होगी। दोस्तों, जिन लोगों की पुरानी से पुरानी खांसी हो और साथ में फेफड़ों में जलन देता हो, आज हम इन बीमारी के बारे में एक घरेलू नुस्खे लेकर के आए हैं जिससे आप सब जरूर इसे इस्तेमाल करें और बिना पैसा खर्च किए बिना इस बीमारी को आप घर में ही ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, कहीं जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगी। दोस्तों, जिन लोगों की पुरानी से पुरानी खांसी हो और साथ में फेफड़ों में जलन देता हो, दोस्तों उन लोगों के लिए पालक की रस प्रतिदिन इसे कुल्ला करें और साथ में इसे पालक की रस 25 मिलीलीटर ले लें और साथ में 1 चम्मच शहद मिला लें और इसे सोने से पहले पिला दें रोगी को। अगर ऐसा आप 2 से 4 दिन तक करते हैं तो पुराने से पुरानी खांसी ठीक होगी और साथ में फेफड़ों की जलन में भी आराम मिलेगी।